Are you fine? Okay. Today we are going to learn the formation of words. I साउंड वर्ड्स. जो वर्ड्स में आई लेटर आते हैं वो आई के बारे में, आई साउंड में हम आज लर्न करेंगे. ओके. पेज नंबर 25 में देखो, इंग्लिश का बुक पेज नंबर 25 में आई जी वर्ड्स. WIG विग, PIG पिग, FIG फिग, RIG रिग, BIG बिग. जी में गे गमले का आवाज़ आते हैं, ठीक है. आई में ई की आवाज़ आती है. WIG विग, W में वे की आवाज़ आती है. WIB आते हैं विग. KIT किट, LIT लिट, FIT फिट, SIT सिट, BIT बिट. और IN वर्ड्स. WIN विन, FIN फिन, TIN टिन, BIN बिन, SIN सिन. ID वर्ड्स. LID लिड, KID किड, BID बिड, DID डिड, MID मिड. और IP वर्ड्स. LIP लिप, SIP सिप, ZIP जिप, HIP हिप, DIP डिप. और IM वर्ड्स. TIM टिम, DIM डिम, RIM रिम, SIM सिम, HIM हिम. समझ में आया? ये फोनेटिक्स ड्रिल आई साउंड है. ये अपना नोटबुक में लिख लेना, रीडिंग कर लेना, बार बार रीडिंग कर लेना, और 3-4 दिन तक लिखना, रीडिंग करना, तब याद हो जाता है. ओके. थैंक यू.